वेलकम बैक गाइज। आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। मैं यूनसिल बढ़िया रेस्पी ऑटोमोबाइल सत्ता से। आजकल की जो बाइकें आ रही है BX6, तो उस बाइकों में ज़्यादातर दिक्कत आती है स्टीयरिंग में खच की आवाज़, या जहाँ भी खड्डे वाले रोड पे चलते हैं तो काफ़ी झंझनाहट सी उत्पन्न होती है, और कच्चे में भी काफ़ी प्रॉब्लम करती है ये बाइक। तो काफ़ी ग्राहकों की ये शिकायत रहती है कि मेरी बाइक में स्टीयरिंग प्रॉब्लम है, या कुछ बेरिंग टूट गया है स्टीयरिंग का, या जो भी है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला। जो BS6 बाइक है या BS4 है, तो ज़्यादातर बाइक्स में ये अगर दिक्कत है तो इसमें ज़्यादा मैकेनिक बाइक को दिखाएंगे तो मैकेनिक भाई ज़्यादातर यही कहते हैं इसका कौन सेट चेंज होगा। लेकिन कौन सेट है वो कभी चेंज पूरा नहीं होता अगर डैमेज नहीं है, टूटा हुआ नहीं है। जो कौन प्लास्टिक के आइटम होता है वो टूटा हुआ नहीं है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, ये रेतीली जगह की वजह से क्या है, इस बेरिंगों में मिट्टी घुस जाती है। मिट्टी घुसने पे क्या है, बाइक का बेरिंग जाम हो जाता है, जिससे क्या है अपने स्टीयरिंग में गड़गड़ की आवाज़ और काफ़ी दिक्कत होती है, और स्टीयरिंग भी हार्ड हो जाता है। मतलब एक जगह सेंटर में अटक भी जाता है, ये स्टीयरिंग एक जगह रुक जाता है। तो इस प्रकार समस्या के समाधान के लिए मैंने आज ये वीडियो शूट किया, ताकि ये जो मेरे दोस्त इस परेशानियों का सामना कर रहे हैं तो उनके लिए ये वीडियो बनाई गई है। और चलते चलते सब्सक्राइब जरूर कर देना आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे। अगर अच्छी नहीं लगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बिना स्किप किए देखें, और लाइक का बटन भी दबा दें ताकि मेरा ये हौसला बना रहे और छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन आप भाइयों तक पहुंचाता रहूं। तो अब हम करने वाले हैं इसका पूरा स्टीयरिंग ग्रीस। तो इसमें ग्रीस करना ज़रूरी होता है, अगर ग्रीस नहीं करेंगे तो ये दिक्कतें उत्पन्न होगी। और कौन भी मैं आपको बता दूंगा, कुछ देर वेट कीजिए। ये पूरा एसेसरीज है इसकी टोटल मैंने खोलना है। इसको खोलने के बाद आपको दिखा देता हूँ अगर बेरिंग दागी है या नहीं है, वो टोटल सामने आ जाएगा। नई बाइक है, लगभग 15 से 16 हज़ार किलोमीटर चली हुई, फिर भी उसमें यही दिक्कत है। तो काफ़ी लोग कह देते हैं मैकेनिक बाइक की इसका कौन सेट किया हुआ है, लेकिन कौन सेट कभी नहीं जाता। उसको प्रॉपर तरीके से ग्रीस करवाना होता है और साफ़ सुथरा करना होता है। तो अब हमने ये टोटल इसका एसेसरीज है वो खोल दी, और ऊपर जो चिमटे के ऊपर वाला ये नट है, चक नट बोलते हैं इसको, चक नट हमने खोल दिया। और ऊपर का ये बेरिंग है, और बेरिंग ये जो निकल रहा है, अब इसमें देखो काफ़ी मिट्टी जम रखी है। इन मिट्टी की वजह से क्या है, ये बेरिंग रुक जाता है, जिससे क्या स्टीयरिंग में काफ़ी आवाज़ें आने लग जाती है और चलाने में स्मूथ नहीं होता। और ये है नीचे का बेरिंग। तो इस स्टीयरिंग में ये 2 बेरिंग लगते हैं। ये जो सफ़ेद कलर का आइटम है, ये अगर टूटा हुआ आता है तो इसमें दिक्कत आती है। तो अब इस बेरिंग को हम पेट्रोल के माध्यम से, प्लस इसमें बुर्स है जो हम मैकेनिक लाइन में यूज़ लेते हैं हार्ड वाला, तो इसको ऊपर टोटल जो डस्ट जमी होती है इसको एकदम साफ़ सुथरा करना है। और उसके बाद चेसिस के अंदर जो कोण बैठा रखी है, तो इस कोण को भी करना है साफ़ सुथरा, और जिसमें जितनी भी डस्ट है तो टोटल पेट्रोल से साफ़ करके उसके बाद कपड़े से करना है साफ़ करने के बाद जो नीचे की कोण लगा रखी है नीचे वाले बेरिंग में, तो उसमें ग्रीसिंग करनी है। पहले पूरा ग्रीस भरने के बाद ऊपर जो गोलियों का सेट है, गोली सेट लगाने के बाद जस्ट ऊपर लगवा देते हैं, मतलब फुल फ्रेश ग्रीस, जिससे क्या है इस बेरिंग में चिकनाहट बने रहे और स्टीयरिंग चले स्मूथ नई जैसा। जो लेकिन ये बाइक भी नहीं है, लेकिन काफ़ी बाइकों में दिक्कत आ जाती है। इसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसमें टेंशन लेने वाली कोई ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। लगभग 250 से 300 रुपये लेबर लगती है। इसका टोटल बेरिंग स्टीयरिंग है बाहर निकाल के इसमें ग्रीसिंग कर दी जाती है। अब ये ग्रीसिंग टोटल होने के बावजूद अब इसको वापस फिटिंग करेंगे। तो फिटिंग के दौरान थोड़ा ध्यान रखें कि ये गोलियाँ और टेढ़ी वेढ़ी ना हो जाए, जिससे क्या कोई दिक्कत और खड़ी हो जाए। तो अब ये लगाने के बाद अब इसमें लगवा देंगे टायर, ताकि आगे से बाइक झुके ना। तो अब ऊपर का ग्रीसिंग भी कोण के अंदर ही कर देंगे, और बेरिंग जहाँ गोलियाँ हैं तो उस गोलियों में भी ग्रीसिंग करनी है, और उसके ऊपर डालना है ये गोली सेट। अब अगर इसके ऊपर जो वाइट स्टैंड बना हुआ है, अगर ये टूट जाता है तो दिक्कत उत्पन्न होती है, कौन सेट बदलने के चांस तब रहते हैं। लेकिन ज़्यादातर मैकेनिक भाई अब कस्टमर का यूं ही बिल बना देते हैं, लगभग 800 से 900 रुपये। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। जो भी मेरे मैकेनिक भाई ये वीडियो देख रहे हैं तो उनसे एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि कस्टमर अपनी दुकान का गहना है, जैसे एक औरत का गहना, तो यही अपनी दुकान का श्रृंगार है। तो इसको मतलब अच्छी तरीके से इससे बातचीत करनी चाहिए और अच्छी तरीके से उसका काम करना चाहिए। खर्चा भी नहीं है इतना होना चाहिए, और काम भी अच्छी तरीके से हो जाना चाहिए। जहाँ तक जरूरत ना पड़े तो इसको बेरिंग में ग्रीस करके वापस फिटिंग करना है। तो ये टोटल ग्रीसिंग के बाद जस्ट ऊपर चक नट है, ऊपर लॉक नट कहते हैं इसको, मतलब जैसे स्टीयरिंग को टाइट करना है या थोड़ा लूज करना है। तो इसको एक बार हाथ से सेट कर देंगे। हाथ से सेट करने के बाद अपने लगा देंगे टायर। टायर लगाने का मकसद ये हो जाता है कि जैसे
बाइक आगे से झुक रही है तो टायर लगा देंगे, पूरी तरीके से टायर का फिटिंग कर देंगे। अब इसमें ज़रूरत तो है नहीं अपने को टायर जैसे अनावश्यक रूप से खोल के रखें, इससे कि बाइक झुकेगी नहीं और काम अपने ऊपर का आसानी से कर सकते हैं। अब उसके बाद हल्की चोट से ऊपर का नट है उसको सेट कर देंगे और उसके बाद टायर को हिला के देखते हैं अपने कोई प्ले वाले तो नहीं है, तो कहीं रुक तो नहीं रहा। तो ये स्टीयरिंग एकदम स्मूथली न्यू जैसा हो गया, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब इसके ऊपर की एसेसरीज है, टोटल जो प्लेट है स्टीयरिंग प्लेट, तो ये और प्लस ये जो नट है एक बार मैं ल्यूजली वैसे ही टाइट कर रहा हूँ, बाद में चाबी पाने से एक बार पूरी फिटिंग के बाद पूरा टाइट करना है। और उसके बाद ये मीटर बॉडी असेंबली है आगे की, तो ये इंस्टॉल करनी है। तो ये मीटर बॉडी इंस्टॉल करने के जस्ट बाद अपने को ये जो मीटर बॉडी के 8 mm के 2 नट होते हैं, तो इनको टाइट कर देना है। टाइट करने के दौरान अपने जो वाइजर स्टैंड है, जैसे छिंका बोलते हैं अपने देसी भाषा में, हमारी भाषा में, तो इसे मतलब जो स्टैंड है उसकी जो 2 गुलियाँ नीचे की तरफ जो टीमें लगती है, तो उसको सेट करने के बाद एकदम प्रॉपर तरीके से बैठा देना, जिससे क्या है वाइजर भी फिटिंग के दौरान कोई दिक्कत ना हो और ये वापस से दोबारा भी ना खोलना पड़े। तो ये पूरा नॉलेज रखना है इसको। तो ये 2 8 mm के नट हैं, इसको मतलब एक बार टी गोटी से, इसको कुछ ज़रूरत नहीं है, एक बार टी गोटी से पूरा टाइट कर देना ताकि जो फिटिंग है वो फिटिंग वापस रिटर्न ना निकल जाए। और उसके बावजूद ये जो शॉकर लॉक नट हैं, तो ये शॉकर नट लगाने के बाद अब हमने इसमें वायरिंग खोल रखी थी ओनली फॉर चाबी स्विच की, तो चाबी स्विच की ही वायरिंग खोलने की ज़रूरत पड़ती है, बाकी कोई वायर वायर को छेड़ने का कोई मकसद नहीं होता। ये धीरे से आगे का जो है पूरा स्ट्रक्चर नीचे उतार के अपने निकाल सकते हैं। अब ये मैंने प्रॉपर पूरी इसके से फिटिंग कर दी और ये जो 12 mm के नट है इसको चाबी से एक बार पूरा टाइट कर देते हैं। अब धीरे धीरे ये टोटल नट जितने भी मैंने खोले थे पहले, तो एक बार टाइट कर रहे हैं और ये पूरी फिटिंग के बावजूद इसको हमें दोबारा से चेक करना है, कोई दिक्कत ना हो। अगर नहीं चेक करेंगे तो बाइक ओनर के नुकसान हो सकता है, बाइक गिरने के भी चांस हो जाते हैं। तो ये टोटल नट लगाने के बाद अपने जैसे वाइजर है, वाइजर करते हैं फिट और ये हो गई हमारी बाइक ओके रिपोर्ट न्यू जैसी। अब कस्टमर का कोई भी परेशानी का सामना नहीं करने पड़ेगा और कस्टमर भी संतुष्ट हो जाएगा और कम खर्चे में अपना कस्टमर का काम भी हो जाएगा। और इसमें भी कोई एहसान वाली बात है नहीं, क्योंकि कस्टमर अपने को लेबर देता है तो 50 रुपये एक्स्ट्रा चार्ज ले लेना चाहिए, लेकिन उसका काम है वो संतुष्टिपूर्वक कम बजट में करना चाहिए। तो ये पूरी प्रॉपर तरीके से मैंने इसका वाइजर वूजर सब कर दिए फिट और अब ऊपर स्टीयरिंग के 10 mm के नट हैं जो बोटी पे लगते हैं, तो ये लगा दिया। और उसके बाद मैं बाइक चेक करने जा रहा हूँ। बाइक है ओके रिपोर्ट और मैंने चेक करके आया और बाइक में कोई दिक्कत। इसी के साथ वीडियो की द एंड बने रहे मेरे इस चैनल पे। थैंक यू। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक एंजॉय करें।